दोस्तों, यही है दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल। अगर यहाँ कोई एक बार भी चला गया तो उसकी लाश भी मिल पाना मुश्किल है। हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं दुनिया के सबसे बड़े रेन फॉरेस्ट अमेजन जंगल की, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल है। ये जंगल 54 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। अमेजन जंगल जितना बड़ा है उतना ही खतरनाक और डरावना भी है, क्योंकि इस जंगल में दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक सांप ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। यहाँ ऐसे ऐसे विचित्र प्रकार के जीव पाए जाते हैं जिनके बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते।